गर्दन में दर्द हो गया। गर्दन में? हाँ। कब से? ये सर हमें 2 साल तो हो गया होगा। 2 साल से? हाँ, वैसे दवा हाथ में भी जा रहा था? नहीं, हाथ में नहीं सर, बस ये चीज दर्द होता। आप 5-6 दिन से ऐसे करते हो ना, हाँ। तो यहाँ पे दर्द हो रहा है। अच्छा अच्छा, 2-3 साल से? हाँ। दवा इलाज नहीं कराया? दवा इलाज सर, छोटा सा बच्चा है, वहाँ आ नहीं पाते, वही ट्यूब मालिश कर लेते थे, सिकाई कर लेते थे। अच्छा। वैसे डॉक्टर को चलो ढीला छोड़ो। परेशान हुआ था सर, बहुत परेशान हुआ। हाँ चलो, बस बस बस। मसल बहुत टाइट हो गई है तुम्हारी, ये ना ट्रेपेजियस मसल। 30-40 हजार दवा करा चुके हैं, करा दिया सरकारी सर। ढीला छोड़ो। उनको फायदा नहीं भाव, ढीला छोड़ो। दवा खाए थे ना आराम होते हैं। ढीला छोड़ो। बस सीधा करो, गर्दन सीधी करो। ढीला छोड़ दो। हाँ ढीला छोड़ो। बस लेटो, सीधा लेटो, इधर लेटो, वहाँ लेटो। ठीक, सांस लो, हाथ आगे रखो, छोड़ो सांस, लो सांस, सांस लो, छोड़ दो, छोड़ो, चलो बैठो। हाँ सारी जान आज ही चेक करो। आराम तो लग रहा है। चलो अब नहीं है ना? ठीक है, डन। चलो ठीक है। कैसे लग रहा है? अब